छींकें इंसानी जिस्म का एक कुदरती अमल है जो कि मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर हो सकती हैं। अगर आप मुस्तकिल तौर पर छींकें महसूस कर रहे हैं तो ये एक मसला बन सकता है जो कि आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को मुतासर कर सकता है। आज की वीडियो में हम छींकों की वजूहात, अलामात और इलाज पर तफसील से बात करेंगे। छींकें मुख्तलिफ़ जिस्मानी और माहौलियाती अवामिल के बायस हो सकती हैं। ज़ैल में चंद अहम वजूहात बयान की गई हैं। एलर्जीज़, बहुत से अफराद छींकने की शिकायत करते हैं जबकि वो किसी एलर्जी की वजह से मुतासर होते हैं। ये एलर्जीज़ मुख्तलिफ़ चीज़ों की वजह से हो सकती हैं, जैसे कि गर्दो ग़बार, पोलन्स, धुआं या धुंध, कीमियाई मादे। सर्दी या फ्लू, सर्दी या फ्लू का शिकार होने की सूरत में जिस्म में इन्फेक्शन पैदा होता है जिसके नतीजे में छींकें आ सकती हैं। ये अमूमी अलामात के साथ आती हैं, जैसे कि नाक बहना, गले में खराश, खांसी। नाक की मुख्तलिफ़ बीमारियों मसलन नाक का इन्फेक्शन, साइनसाइटिस, एलर्जिक राइनाइटिस जो कि नाक की एलर्जी है, ये भी छींकों का बायस बन सकते हैं, जिसमें इनमें नाक की में सोजिश होती है और ये छींकों को तहरीक देती है। माहौलियाती अवामिल भी छींकों का बायस बन सकते हैं, जैसे कि ज़्यादा तेज़ ठंडी हवा, धूप या गर्मी की शिद्दत, आलूदगी। अलामात, पायदार छींकों के साथ मुख्तलिफ़ अलामात पेश आ सकती हैं। ये अलामात दर्ज झैल हो सकती हैं। नाक में खुजली, नाक का बहना, नाक में ख़ारिश, सर में दर्द। इलाज नंबर 1, कुदरती इलाज। छींकों के लिए चंद कुदरती इलाज भी मौजूद हैं जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनमें शामिल हैं ताज़ा हवा। अगर आपको किसी चीज़ की वजह से छींकें आ रही हैं तो कोशिश करें कि उस चीज़ से दूर रहें। नंबर 2, स्टीम इन्हेलेशन, इससे नाक की सोजन कम हो सकती है। अदरक की चाय या शहद मिलाकर गर्म पानी पीने से गले की खराश और छींकों में कमी आ सकती है। बहुत सी दवाएं भी मौजूद हैं जो आप डॉक्टर के मशवरे से ले सकते हैं, जिनमें शामिल हैं एंटीहिस्टामीन्स, नेज़ल डीकंजेस्टेंट्स। होम्योपैथिक इलाज में भी छींकों के लिए एक मौसर तरीका इलाज मौजूद है। मुख्तलिफ़ होम्योपैथिक दवाएं अलामात के मुताबिक तजवीज़ की जा सकती हैं। अगर छींकें मुस्तकिल तौर पर जारी हैं तो ज़रूरी है कि आप डॉक्टर से रब्ता करें। डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए? कुछ अलामात की सूरत में आपको फ़ौरन डॉक्टर से रजू करना चाहिए, जैसे अगर छींकें 1 हफ़्ते से ज़्यादा रहें, अगर नाक से खून आए, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो, अगर आप सर्दी या फ्लू की अलामात में मुब्तला हों और इनमें शिद्दत आ जाए। मुस्तकिल छींकें का मसला हो सकती हैं, लेकिन ये ज़िंदगी के मेयार को भी मुतासर कर सकती हैं। मुनासिब इलाज और एहतियाती तदाबीर के ज़रिए आप इस मसले से निजात पा सकते हैं। हमेशा याद रखें कि ख़ुद इलाज करने से बेहतर है कि आप तिब्बी मशवरा लें और अपना सही इलाज करें। शुक्रिया।